हेलो फ्रेंड्स, मैं श्याम सिंह। स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फिएट पुंटो के बारे में। तो ये कार है फिएट की पुंटो। इस कार में जब हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो टाइमिंग वाली साइड से कुछ रैटिंग नॉइस आता है, कुछ किर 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 करके आवाज़ आती है। सबसे पहले हम इस कार को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करो। आप सुन पा रहे होंगे, इसमें इस साइड से साउंड आ रहा है किर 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 का। तो हमारा नेक्स्ट स्टेप रहेगा, हम इस गाड़ी को लिफ्ट अप करेंगे। तो हम टाइमिंग साइड से इसके बैरिंग्स और वाटर पम्प और अल्टरनेटर जो भी हमारे अरेंजमेंट होते हैं, जो अपने फैन बेल्ट से जुड़े होते हैं, इसको हम डिस्कनेक्ट करेंगे और चेक करेंगे। फिर इंजन को स्टार्ट करके भी वो जो नॉइस आ रही है इसमें वो कम हो रही है, बंद हो रही है, जो भी है। जहाँ तक मैंने चेक किया है, इसका वाटर पम्प है कार का, नॉइस उसमें है। और ये वाटर पम्प भी इसमें थोड़ा थोड़ा लीक हो चुका है। तो ये इस कार में जो कूलेंट है, ये भी यहाँ पे देखो वाटर पम्प ने लीक करके फेंका हुआ है यहाँ पे। और मैंने इसमें कूलेंट का लेवल भी देखा, तो कूलेंट का लेवल भी इसमें कम हो चुका है। ये हमारे लेवल होते हैं मैक्सिमम लेवल और मिनिमम लेवल। तो ये मिनिमम लेवल से भी नीचे जा चुका है। तो नेक्स्ट स्टेप रहेगा, हम कार को लिफ्ट अप करेंगे। कार को मैंने लिफ्ट अप कर दिया है। तो जैसा कि मेरा डाउट था, अभी वाटर पंप इसमें ख़राब हो चुका है, तो वो सही था। इसमें लीकेज है, देखो वाटर पंप की जो कूलेंट है वो नीचे आ चुका है। नेक्स्ट स्टेप रहेगा हमारा, इसकी जो शीट होती है इसकी, उसको खोलना। और उसके बाद फिर भी हम चेक करेंगे उसको बेल्ट गाड़ी से रिमूव करके। हमारी शीट रिमूव हो चुकी है यहाँ से। अब नेक्स्ट स्टेप रहेगा हमारा ये कवर रिमूव करना। तो इस कवर को हम जल्दी से रिमूव करेंगे कार से। इससे कुछ बोल्ट होते हैं यहाँ पे 7 नंबर के, एक यहाँ पे है और 2 अंदर होते हैं। एक यहाँ पे लगा होता है और एक यहाँ पे लगा हुआ है। इसको रिमूव करेंगे। गाड़ी से हमने पावर स्टीयरिंग की बेल्ट रिमूव कर दी है। इसकी लोकेशन यहाँ पे होती है। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप रहेगा, जो इसकी अल्टरनेटर की बेल्ट है, फैन बेल्ट जिसको बोलते हैं, उसको रिमूव करेंगे। तो इसका ये है एडजस्टर, इस पर 15 नंबर का स्पैनर लगेगा। इस तरीके से लूज हो चुकी है बेल्ट, उसको मैं निकाल लूँगा। हमारी बेल्ट रिमूव हो चुकी है। हम सबको रोटेट करके देखेंगे एक एक पुली को और प्ले चेक करेंगे, इसमें नहीं है। ये हमारा वाटर पंप है, इसको मैं रोटेट कर रहा हूँ और आप चेक कर सकते हैं, ये ख़राब हो चुका है, बेकार हो चुका है। इसमें प्ले बहुत ज़्यादा हो चुकी है। ये हमारा आइडल बेरिंग है, ये बिल्कुल ठीक है। और ये हमारा अल्टरनेटर है, इसकी पुली भी ठीक है बिल्कुल, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारी प्रॉब्लम इस वाटर पंप में है, इसने यहाँ पे सारी लीकेज की हुई है। तो अब इस वाटर पंप को हम रिप्लेस करेंगे और आपको बताएंगे किस तरीके से हम इस वाटर पंप को रिप्लेस करते हैं। वाटर पंप के जो नट्स होते हैं, 4 नट होते हैं इस वाटर पंप में, हमने इस कार से रिमूव कर दिए हैं। तो ये इसके नट्स हैं। हमारा नेक्स्ट स्टेप रहेगा कार से वाटर पंप को रिमूव करना। हम इस कार से वाटर पंप को रिमूव करेंगे और इसके अंदर कूलेंट भी होएगा। तो कूलेंट के लिए हमने नीचे इसमें ट्रे रख लिया है ताकि कूलेंट वेस्ट ना हो। तो इस तरीके से हम कार से कूलेंट को रिमूव करेंगे।
सो कार से हमने वाटर पम्प को रिमूव कर दिया है। ये इसकी लोकेशन होती है। नीचे रख दो ट्रे को। सो इस तरीके से ये रोटेट होता है और इसके अंदर जो बैरिंग होता है वो ख़राब हो चुका है, इसमें प्ले पड़ चुकी है। हिलाओ उसको, हिलाओ उसको। तो ये देखो ये बेकार हो चुका है। सो हम इसमें वाटर पम्प रिप्लेस करने वाले हैं। तो इसका ये है न्यू वाटर पम्प। ये इसका ओरिजिनल वाटर पम्प है। सो हम इस वाटर पम्प को मारुति सुजुकी में यूज़ करने वाले हैं। तो क्योंकि ये इंजन मारुति में भी आता है तो मारुति का जेन्युइन पार्ट यूज़ करने वाले हैं। सो हमारा नेक्स्ट स्टेप रहेगा, हम इस एरिया को क्लीन करेंगे जहाँ पे इसने वाटर पम्प ने लगना है। सो फाइनली हमने ये सारा एरिया क्लीन कर लिया है जहाँ पे हमने वाटर पम्प इंस्टॉल करना है। तो ये हमारा वाटर पम्प है। हमने इस पर भी थोड़ा सा डॉग अप्लाई कर दिया है। तो अब इसकी हम फिटिंग करेंगे कुछ इस तरीके से। तो ये हमारा वाटर पम्प लग चुका है। नेक्स्ट स्टेप रहेगा हमारा, इसमें जो बोर्ड्स लगेंगे उसको फिट करना। तो उसके बाद हम बेल्ट लगाएंगे इसमें। हमारी वाटर पम्प की फिटिंग हो चुकी है और हमारा नेक्स्ट स्टेप रहेगा इसकी फैन बेल्ट को कार में इंस्टॉल करना। तो मैंने इस तरीके से इंस्टॉल किया कार में बेल्ट। तो ये वाटर पम्प से होते हुए अल्टरनेटर की पुली में से होते हुए अपनी क्रैंक पुली और उसके बाद एडजस्टर और फिर अल्टरनेटर। तो इस तरीके से फैन बेल्ट की फिटिंग होती है। तो अब एडजस्टर को हम पीछे करेंगे, उस कार में हम फैन बेल्ट को इंस्टॉल करेंगे। काफ़ी केयरफुल तरीके से हमारे को इंस्टॉल करना पड़ता है क्योंकि एडजस्टर की जो टेंशन होती है बहुत ज़्यादा होती है, चोट लगने का डर रहता है। और खींच। बस। सो बेल्ट हमारी इंस्टॉल हो चुकी है। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा रहेगा जो इसकी पावर स्टीयरिंग की बेल्ट है उसको इंस्टॉल करना। तो ये हमारी पावर स्टीयरिंग की बेल्ट है, वो ऊपर हमारा पावर स्टीयरिंग का पंप है। तो हम इंजन को रोटेट करेंगे, इसमें कोई एडजस्टर नहीं होता। तो इंजन को रोटेट करेंगे तो ये बेल्ट अपने आप इसमें इंस्टॉल हो जाएगी। चलो भी। तो आप देख सकते हैं बेल्ट हमारी फिट हो चुकी है। सो नेक्स्ट टाइम हमारा रहेगा गाड़ी को लिफ्ट डाउन करके इसमें कूलेंट टॉप अप करना और मैं आपको गाड़ी की आवाज़ भी चेक कराऊंगा। सो इसमें कूलेंट टॉप अप कर रहे हैं और यहाँ पे कुछ एयर ब्लीड करने की ऑप्शन होती है इसमें। ये जो नट होता है यहाँ से इसकी एयर ब्लीड हो जाती है, इसको हमने खोल देना है। तो जब यहाँ से कूलेंट आ जाएगा तो अब इसको हम टाइट कर देंगे। तो धीरे धीरे कूलेंट यहाँ से नीचे जाता हुआ। एयर ब्लीड करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपने गाड़ी से कूलेंट ड्रेन आउट किया है, अगर एयर ब्लीड ना हम करें तो इसमें गाड़ी हीट होने के चांसेस होते हैं बहुत ज़्यादा। सो हमने नट इसका टाइट कर दिया है क्योंकि यहाँ से कूलेंट आ चुका था। अब नेक्स्ट स्टेप रहेगा हम कार को स्टार्ट करेंगे। चलो लगाओ सेल्फ, सेल्फ लगाओ। तो कार हमारी स्टार्ट हो चुकी है, आप चेक कर सकते हैं। कैसे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो गाड़ी में साउंड था वो भी साउंड नहीं है उसमें कार में। तो कार हमारी कंप्लीट है। अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो उसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें
तब तक के लिए देखते रहिए श्याम सिंह कार टेक्नोलॉजी।